कैसे आप सब लोग उम्मीद करता बच्चे होंगे। अगर आपकी सेमी ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक मशीन है और आपके आपके स्पिन ड्रम में बहुत तेज़ी से आवाज़ आ रही है और आपकी आवाज़ ये ख़त्म नहीं हो रही, तो इसके पीछे कुछ कारण होते हैं। तो सबसे पहला, जब भी आप स्पिन मोटर में यानी कि स्पिन ड्रम में अपने सुखाने के लिए कपड़े डालते हैं, तो कई बार आपके कपड़े बहुत ज़्यादा होते हैं, जिस वजह से आपको कपड़े फुला के और कम कम कपड़े डालने होते हैं। तो आप कपड़े कम भी डाल रहे हैं, फिर भी आपके उसमें आवाज़ आ रही है, जो ड्रम में बहुत खटखट आवाज़ आ रही है। तो इसके पीछे दो रीज़न होते हैं। सबसे पहले आपकी जो नीचे की सील होती है, बफर होती है, यानी कि रबड़ होती है, जो सील होती है वो आपकी कट गई होती है, जिस वजह से आपकी आवाज़ आती है। और दूसरा रीज़न होता है जो पुली में जो जो ड्रम की जो शाफ्ट होती है वो सही तरीके से आपकी आपकी लूज़ हो गया होता है, जिस वजह से आपकी आवाज़ आती है। तो आपको ये दो चीज़ों को चेक करना है। सबसे पहले आपको सील को चेक करना है और अपनी जो शाफ्ट है उसमें स्क्रू वगैरह को, बोल्ट को अच्छे से चेक कर लेना, कहीं इस वजह से ये समस्या तो नहीं आ रही। और कपड़ा शाफ्ट में फंस जाने से भी ये समस्या आती है आवाज़ आने की, तो इस चीज़ को चेक करेंगे, आपकी समस्या का